गाइस वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल आंखों से ब्लॉग। तो ये कारण लाइक सब्सक्राइब कर देना। अब इसके कंट्रोल्स मुझे समझने पड़ेंगे। अच्छा यहाँ से इनसे को अंदर जाके इनसे को करना। ओए टिक्कर निकाल चाहिए। चलो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके कर दिया। टक्कर निकाल टक्कर निकाल टक्कर निकाल टक्कर निकाल। क्या खेल रही हूँ मैं। देखो मुझे ड्राइविंग चलानी आती है। ये मत समझना कि मुझे आती नहीं ड्राइविंग चलानी। देखो मोड़ दी ना। ओ भाई मुझे गाड़ी चलानी आती है भाई, तो और फोन नहीं करनी ना। मुझे गाड़ी चलानी आती है ना, तो उसमें नहीं इस तरह दो रन चेक पॉइंट लेना है। चेक पॉइंट है, पता नहीं क्या है ये। पकड़ो रुकने को तो पकड़ लेंगे तो पर भी तो हमें सीधे चलाना ले होना है ना। तेने तो वो मेरी गलती नहीं है। बोलने का नहीं आने का। इससे क्या होता है? इससे क्या होता है? इससे क्या होता है? इससे तो हम देख पाते हैं। तो यहाँ से शुरू करते हैं। अंदर से कैसे लगेगा? बात तो ठीक भी थी। अंदर से कैसे लग रही है? डिफिकल्ट है अंदर से तो चलाना। पुलिस ना पकड़ ले मुझे। ये कमांड ओवर। तो मैं ना आउट हो चुकी हूँ गाइस। और ये ऐड तो आनी है। कुछ उठा तो फिर बचाएंगे। मैं आराम से चलाएंगे, ठीक है। ये वाला म्यूजिक मत चलाओ यार। देखो मैं पागल हो रही हूँ ना, ये वाला म्यूजिक चलाओ। मैं पागल हो रही है वाला म्यूजिक चलाने से। म्यूजिक में क्या हो रही है? म्यूजिक चलाने से है ना पगलेट हो रही है। म्यूजिक बंद करो म्यूजिक। चलो चलो यार चलो शुरू से हो चुके हैं। अच्छा लाइट है, लाइट तो बंद करोगे। तो मेरे क्या करो चुके ना, तो मैं आउट हूँ। ये क्या आई है? हमारे पास ऐड आई है यार। वो मुझे डिफ़िकल्ट हो गया चलाना। डिफ़िकल्टी मैंने क्यों कर ली वो गेम? डिलीट हो गई। क्या आ रहा है यार? मुझे नहीं पढ़नी न्यूज़ मेरे काम की नहीं है। मैंने न्यूज़ पढ़नी नहीं। अब फिर शुरू करनी पड़ेगी। क्या करूँ? मुझे आता है। Stop. एक सेकंड पिछला कार में कोई भी नहीं बैठा।
क्या यार, मैं पहुंच गई थी। मुझे बस वहीं पर जाना था। मेरा लेवल कंप्लीटेड है। मैं कार की मेरे पास इतना पैसा नहीं है। 10 स्किन पे जाते हैं, स्किन पे जाते हैं। यार कुछ तो खुलो। ये कितने किया? ये कैंट लग रही है ना, लेकिन मेरे पे इतना बजट नहीं है यार। चिढ़ाओ तो मत यार, चिढ़ाते क्यों हो रहे? बजट नहीं है इतना यार। छोड़ो, कुछ भी नहीं है हमारे पास। हटो, हम क्यों आए फिर यहाँ पर हैं? हम काहे को आएंगे यहाँ पर? मैं गड्डी ले गड्डी भी हमारे पास गई है तो ड्राइव इट करते सीधा। ड्राइव इट यार, चलो तो यार बच्चे को यार कुछ होगा। हम ये वाला भी पार करके आएंगे। अच्छा, अब मुझे जाना है। चलो भी चलते हैं। ओ रुको, रुको, टक्कर क्यों मारी? वैसे नई जगह का है। अच्छा, वहाँ पर हमारा टारगेट जा रहा है। तो हमारी आ रहा है नहीं है। ये चेक पॉइंट है कि कॉइन्स मिल रहे हैं। ऊपर 600 कॉइन्स हो चुके हैं। ये निकल रहे हैं, जितना उड़ाना उतना उड़ाओ। मेरी गाड़ी उलझी हुई थी, कुछ नहीं था। ये मेरी गाड़ी नहीं चलानी आती, क्या करूँ मैं? तो इसमें ये वाले पसंद है। तो ये वाले पसंद वाली गाड़ी का क्या हो चुका है? चलिए ट्राई करते हैं। चूरन चूर कर देंगे गाड़ी में। किसने दिया मुझे अच्छी लंबोर्गिनी? चेकिंग पासपोर्ट के लिए बोल रहे, तो ये ना चेकिंग पासपोर्ट के लिए बोल रहा है। तो हमारे पास चाहे पासपोर्ट नहीं है रे यार। ये साइड तो हो जाए यार, प्लीज साइड हो जाए, हमें जान दे यार, ये जान दे यार। चेकिंग आज मैं आज के बाद नहीं आऊँगी यार। अरे नहीं होने वाली आज के बाद। चेकिंग पासपोर्ट कर रहा है, अजीब बात। ओके, ऑर्डर से सब डिलीवर हो जाएगा। अच्छा हो जाएगा। गाड़ी भी डिलीवर हो जाएगा। डिलीवर तो मैं कुछ नहीं डिलीवर करवाना, तो तुम इधर ही आ जाओ, ठीक है? मुझे डिलीवर नहीं करना। क्रॉस कर चल भी, हम तो चले। आज के बाद नहीं होंगे। मैं टैप टू कंटिन्यू, हाँ टैप कंटिन्यू करनी है। फोटो मोड पे जाते हैं। हमारी गाड़ी यहाँ पर रहते हैं। करने पाओगी? तेरी ट्रेन छुट्टी जा रही है तो रिट्राई करती है। तुम्हारी गाड़ी खाली देख रहे हैं। रिट्राई तो करना है। जा सबर कर। ये आज की नमक कटारी। हाँ टैप टू कंटिन्यू। क्या है ये यार? टैप टू कंटिन्यू। तो गाइस इस गेम को हम यहीं पर एंड करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना।